क्या करना चाहिए तो कह रहा ना किसी दिन जिक्र है 8 16 16 1 5 21 22 32 ಯಾರೇ ಆರ್ನೂರು ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಲ್ಲಿ ಕ್ಯಾಡ್ಕೊಂಬರು ಒಂದಾಡು ಅದೆಲ್ಲ ಮೂಲಿ ಹೋಗಿ ಅದೇ वो किसे तीन है वो काटा सब सके हैं देता हूँ तो ला रहे इसके माशाल्लाह कायम लेते थे देते जा बुलाएगा तो आते नहीं क्या नहीं ये ले मशीन कैश ऑर्डर कैश ₹1800 ₹1900 2000 ₹2100 ₹2200 ₹2300 ₹2400 ₹2400 ₹2500 ₹2500 हो गए 100 कम
2500 रुपये 2600 रुपये 2600 रुपये करो जी 300 300 300 300 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 500 रुपये 500 रुपये करो जी दोनों बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 रुपये 1100 1200 1300 1300 1400 1400 1500 1500 1600 1600 कैमरे में 1600 1600 1700 रुपये करो जी बोलो 200 300 400 400 400 400 500 500 600 700 700 700 700 रुपये 700 रुपये 800 रुपये करो जी बोलो 100 रुपये 200 रुपये ये अलग है जी 300 रुपये करो 300 करो मैं बोलो 100 200 300 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये करो मदीना बोलो ये बोलो 400 मदीना ले जियो एक सिंगारा लगो 600 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये जाने 900 रुपये करो जी 1000 की नाक बोलो 500 600 700 800 900 1000 1100 1200 1300 1300 1300 ये अच्छा माल है माल 1400 1500 1500 रुपये 1500 रुपये 600 600 700 700 700 रुपये 750 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो जी बोलो ये बोलो जी बोलो 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 1000 ये मान लो 1000 रुपये 1100 रुपये